बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम बनाएंगे सोल्डरिंग आयरन यानी काविया। आपको पता है रमज़ान आ रहा है, इसलिए आपको एडवांस रमज़ान मुबारक। चले दोस्तों, अब शुरू करते हैं। उसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए वो है एक वायर यानी तार, एक लेड पेंसिल कच्ची पेंसिल, एक ये सोल्डरिंग चाहिए, एक टेप चाहिए, एक पेंसिल चाहिए और एक कटर चाहिए पेंसिल को आगे से काटने के लिए। हम पहले पेंसिल के अंदर से स्प्रिंग निकालेंगे। पहले स्प्रिंग हमने निकाल लिया है। अब हम ये पेंसिल को निकाल के फेंक देंगे। आप चाहे इसको इस्तेमाल में भी ला सकते हैं। अब हम पेंसिल को आगे से काटेंगे 1 इंची के बराबर और इसका सिक्का निकालेंगे, कटर के साथ काटेंगे हम। ये देखें, ये सिक्का बाहर निकालना है। देखिए, हमने सिक्का निकाल लिया है। अब ये रेड वायर लेंगे और इसको यहाँ लगाएंगे। सिक्के को लगानी है ये वायर रेड वाली। अब ये तार के ऊपर टेप काट दें, थोड़ी सी करनी है ताकि ये हिले नहीं। अब स्प्रिंग को इस तरह लगाना है जिस तरह हम लगा रहे हैं। स्प्रिंग को एक हिस्सा स्प्रिंग का तार को लगाना है और एक हिस्सा स्प्रिंग का सिक्के के साथ लगाना है। ये देखें, इधर तार लगा दी है और दूसरी तरफ सिक्के के साथ इसको फिक्स कर देंगे। तो देखिए, इस तरह जिस तरह हम कर रहे हैं आपने भी इस तरह ही करना है। अब इस पे हल्की हल्की टेप कर दें। देखिए, हमने तार को टेप कर दी है, पेंसिल के साथ अच्छी तरह लगा ली है। ये देखिए, ये अब बन गया। अब हम आपको इसकी टेस्टिंग करवाने लगे हैं। ये देखें, ये बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है। ये हमने चार्जर के साथ चलाया है। आप बिजली के साथ चलाया है, आप सोलर पे भी चला सकते हैं, बैटरी पे भी चला सकते हैं। ये देखें बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है। अच्छा दोस्तों, अब हमें इजाज़त दें। अब हम अगली वीडियो में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और एक लाइक भी कर दें।